अभी जो तुर्की में जलजला आया और जब इमारतें गिर रही थी, घर मकान टूट रहे थे, गिर रहे थे, उसी दौरान एक बच्चा एक मकान में फंस गया था और वो बच्चा उल्टा लटका हुआ था। उसने ये नहीं कहा अब्बा मुझे बचाओ आके, उसने ये नहीं कहा कि मैं मर रहा हूं, अब्बा मुझे निकाल लो आके। लेकिन उस बाप को सलाम है जिसने अपने बच्चे को ऐसी तरबियत दी, उस औलाद को सलाम है जिसने अपने बाप की ऐसी तरबियत ली और अपने बाप का कहना माना। नीचे से बाप कह रहा बेटा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बच्चा भी इतना फर्मा बरदार कहता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और बाप बेटों को सलाम है, जीने की तरफ देख ना मरने की तरफ देख, जब चोट लगे दिल पे मदीने की तरफ देख।